थोड़ा वीडियो भेज देना डायरेक्ट रहेगा ये चल गए तो रुको तो हाँ रुको अपना लेकर बढ़िया बढ़िया है एकदम एकदम तो रहा है अरे चलो यही है यही वीडियो कैमरा लाठीचार्ज।
सर मैं राजा राम यादव, ग्राम सभा फरीदुलपुर गाँव में प्रधान हूँ। और ये जो हादसा हुआ ये सर हमारे ठीक है, जाए आदिल भाई, बाई बाई। नुकसान हो रहा है सर, देखिए फोटो कौन बड़ी चीज है, खाली फोटो ठीक है, किसके का सेल्फी देखा देखा चुना चुना कर। या तो इनको एक लाइन में अंतिम दर्शन करा दो, एक लाइन इधर से आवे इधर से निकल जाए। हाँ चलेंगे साथ दर्शन कर चले जाए, सही बात है। ये प्लेन का मलबा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर भीड़ बहुत उग्र हो गई है, कंट्रोल में नहीं हो रही है। अब यहाँ पे भीड़ का प्रदर्शन जारी है, जो कि पुलिस वालों के कंट्रोल में नहीं आ रहा है। अभी बता रहे हैं कि टीम बाबतपुर से निकल चुकी है, आने वाली है जांच के लिए। ऐसा है कि चाहिए साथ भी आ रहे हैं, बीवी साथ आगे पूरा गाड़ी अपने मोबाइल मलबा पूरा है ये, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। मीडिया लोग भी यहाँ पहुँचे हुए हैं। हमारे सराइमेर के माननीय अनिल सिंह जी हैं। का कई जगह फल लेते हैं तो वहाँ भी मिला है कुछ सीट मंजिल 25 सीट गिरी है, सीट वहाँ गिरा है, पायलट वहाँ गिरा है। वही 200 मीटर पूरी पायलट गिरा है। डेड बॉडी पोस्टमार्टम की जांच की। हेलो हाँ थाने गए हैं बहुत बिहार का थाने पे गई है। हाँ कहाँ पहुँचे ना? हाँ मलबा है। हाँ हाँ सब मुझे मिली है, गाँव वालों ने दिया, सराइमेर में था सर, इसीलिए तुरंत भागते हुए आया और तुरंत मैंने अपने सराइमेर को दिया। और सर आकर के हम लोग मौके पे देखे, इसलिए अधिकारियों को कराया गया और पता चला सर, यहाँ की जानकारी मिलने के बाद ये पता चला कि ये विमान बनारस से रायबरेली के विमान ने लॉन्च की थी और उसके बाद माउट होके वापस जाना था, लेकिन हादसे का शिकार हो गया रास्ते में। जी ये ट्रेनिंग में पता चला निकला हुआ था सरकारी ये सर अंदाजा है कि एक ही लोग बताया, पता चला 2 पायलट है, लेकिन सर ये क्लियर हो गया है कि एक पायलट ही ट्रेनिंग वाले पायलट। शासन के अधिकारी हैं, आजमगढ़ के आए थे, सारे अधिकारी पीछे मलबा पड़ा हुआ है, उस विमान का मलबा है, जिसमें रायबरेली के आजमगढ़ स्थानीय सेंटर और मऊ तक जाना था। तो वो पायलट